ये कोको कोला का फ्रिज है या वीजी कूलर कह लो। इसमें जो कस्टमर ने हमें स्टोरी सुनाई है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। कस्टमर कह रहे थे भैया सर्दियों के मौसम में हमारे शीशे के ऊपर भी नमी आ जाती थी, भाप सी बन जाती थी। अब वो नमी गायब हो गई है, अब नहीं आती। भाई ऐसे ऐसे क्वेश्चन करते हैं कस्टमर के, बंदा कंफ्यूज हो जाए। भाई वो सर्दियों का मौसम था, सर्दियों के मौसम में जब चलता है तो भाई नमी आ जाती है, वापसी आ जाती है। गर्मियों में गर्मी रहता है, उसके अकॉर्डिंग फ्रिज काम करता है।